अच्छा देखिए, जिनको भी ड्राई खांसी होती है उसके लिए नुस्खे खूब काम करते हैं। सबसे पहले आप कोशिश करें कि आपके किचन में जो पीपलें कहलाती हैं, गरम मसालों में पीपलें होती हैं ऐसे लंबी लंबी 1-1.5 इंच की। आपको वैसे मालूम होगा, नहीं तो आप पूछ सकते हैं अपने घर की महिलाओं से। तो वो आधी तोड़कर आप दांत से तोड़ें और उसे चूसते रहें, चबाकर खा जाएं। ऐसा ही आप दिन में एक बार करें तो इससे ड्राई कफ में बहुत राहत मिलती है। और मुस्तकिल इलाज भी इसका है। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो माजून आर केयर आप तो 3-4 महीने लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज्यादा आप फायदा उठा सकें।